यह लड़का टिकटॉक पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाया जाता है कि एक ऐसी मिनी टीवी है जिसे हम अपनी कार में लगाकर गाने, पिक्चर सब कुछ चला सकते हैं। और खास बात यह है कि यह कार बैक करते समय रियर व्यू भी दिखाती है। यह देखकर लड़का बहुत खुश हो जाता है और वही मिनी टीवी अपने घर मंगवा लेता है। तो दोस्तों, क्या यह मिनी टीवी सच में उतनी ही कमाल की है जितनी वीडियो में दिखी थी? यह देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में अपना प्यारा सा नाम जरूर लिखना। अब जैसे ही यह लड़का उस मिनी टीवी को अपनी कार में कनेक्ट करता है, उसका भी टीवी एकदम बढ़िया तरीके से चलने लगता है। यह देखकर लड़का खुशी से झूम उठता है और नाचने लगता है।